हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल क्रिएटिव क्राफ्ट बाय दीपिका राठौर। तो कैसे हैं आप? चलिए आज बनाते हैं नॉर्मल से ढक्कन से क्यूट सा इमोजी वाला फ्रिज मैग्नेट। तो मैंने देखिए ढक्कन पर येलो कलर कर लिया है। अब हम बनाएंगे उसकी आईज, वो भी वाइट कलर से। तो देख सकते हैं आप। और अब हम रेड कलर से बनाएंगे इसका माउथ और थोड़ी सी ब्लैक कलर से डिटेलिंग करेंगे, जैसा कि आप देख सकते हैं। ये देखिए ये बन गई आई। और अब हम लेंगे मैग्नेट और उसको हम इसकी बैक साइड में लगा देंगे। और अब हम इसको फ्रिज पर या अपनी गोदरेज अलमारी पर या कहीं भी इसको लगा सकते हैं। तो देखिए बन गया ना क्यूट सा इमोजी वाला फ्रिज मैग्नेट। तो अगर आपको ये अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर करिए। ओके, बाय बाय।